टाटा एस गोल्ड, इसका इंजन टाइमिंग है। यहाँ से इसका ब्लॉक लॉक होता है। ऑयल फिल्टर के जस्ट नीचे ये 5 नंबर एलएनजी से ब्लॉक लॉक है इसका। और आगे से पोजीशन आई, और ये पंप का टाइमिंग इसका। ये पंप का टाइमिंग, और ये इसका केम का टाइमिंग। पीछे से ये स्लॉट, ये वाला कट ऊपर रहेगा इसमें, और ये बॉडी लेगी। टाटा एस गोल्ड bs6।